घर बनवाते टाइम ग्राउंड लेवल पर ग्राउंड बीम देते हैं जो 9 इंच बाय 12 इंच की होती है। अगर ग्राउंड लेवल रोड लेवल के बराबर है तो इसके ऊपर 2 फीट की दीवार बनाकर इसके ऊपर डीपीसी की लेयर देते हैं जो 2 से 3 इंच की होती है। इसके ऊपर हम वाटर प्रूफिंग केमिकल लगाते हैं, फिर दीवार बनाते हैं। अगर ग्राउंड लेवल रोड लेवल से नीचे है तो जो बीम आपके रोड लेवल से 2.5 से 3 फीट की हाइट पर है या प्लिंथ लेवल पर है उसे प्लिंथ बीम बोलते हैं। इस केस में डीपीसी की लेयर देने